तो दोस्तों चलो आज हम बात करते हैं डिस्क ब्रेक के बारे में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका ये पहिया जाम है ये। तो इसके लिए जब हम यहाँ इस पर छोड़ मारते हैं ये पहिया हो गया अब हमारा फ्री। पर ब्रेक मारने के बाद ब्रेक हमने दबाया ऊपर के, ब्रेक दबाने के बाद ये पहिया फिर ये देख सकते हैं ये पहिया फिर जाम। तो आज हम इसके बारे में आपको बहुत अहम जानकारी देते हैं, इसे किस तरीके से ठीक करना। कुछ बदलने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं बदला जाएगा, इसकी सब चीज़ ठीक है, बस इसकी सर्विसिंग होती है जो कि आज हम आपको बताएंगे इसकी सर्विसिंग कैसे होती है। तो हमारे साथ वीडियो पर आप बने रहिए एंड तक। तो चलिए हम अब खोलते हैं। तो दोस्तों ये हमने इसके पिस्टन दोनों निकाल लिए हैं, इस तरीके से दोनों पिस्टन निकाल लेने हैं। इसके निकालने के बाद इसके अंदर के रिंग हैं, ये दोनों रिंग निकाल। तो दोस्तों ये हमने इसके रिंग निकाल लिए हैं चारों। और हमें करना क्या है इसके अंदर ये देख सकते हैं आप, इसकी सफाई करनी है यहाँ से। ये पेशकश से इसकी चारों की मतलब सफाई। तो दोस्तों ये देखें आप, ट्रे में हमने थोड़ा सा पानी है, ये नॉर्मल पानी, ये साबुन, बाकी हमने ये इसके अंदर डाल दिया है। ये पेट्रोल से तो होने का नहीं है साफ, क्योंकि यहाँ पेट्रोल बिल्कुल भी ना लगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बिल्कुल साफ हो चुका है अंदर से, कांचे साफ कर लिए बिल्कुल अंदर से क्लीन है ये। सफाई ज़रूरी है, मेन सफाई है इसकी। अब इसके हम रिंग लगा देंगे, रिंग लगाते हैं इसके साफ कर दो। ये ध्यान रखें इसे पेट्रोल से बिल्कुल भी न धोएं, क्योंकि पेट्रोल से न तो इतनी सफाई हो पाती है इसकी। ये गर्म पानी हो तो और ज़्यादा बेहतर है थोड़ा सा। ये हल्का सा ये हमने ऑयल ले लिया है, नॉर्मल इंजन ऑयल तरीके से लगा कर इसे If I hadn't seen it with my own eyes, I wouldn't leave her. I can't believe that you're mine. A little reckless, at the right time. You wish you said more aside. I could get used to you, taking my breath away. As long as you got more secrets coming my way. Baby, I ain't never seen the side of you before. I think I like it. I'd like to see you a whole lot more. Little in your toes over the edge. तो दोस्तों ये ऑयल जा चुका है कि पाइपलाइन में। जब हम थोड़ा सा इसमें और ऑयल डाल देंगे, बाजी से ऊपर से बंद कर देंगे। ये ऑयल डाल दिया हमने। देख सकते हैं हमारा पहिया बिल्कुल फ्री घूम रहा। अब देख सकते हैं हमने ये ब्रेक दबा दिए और उसके बाद पहिया घुमाते हैं। इसकी समस्या बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। इससे अक्सर होता है क्या, इसके अंदर इसकी सफाई नहीं हो पाती। पाइपलाइन में गंदगी आने के बाद अंदर गंदगी जम जाती है, जिसकी वजह से ये
पिस्टन सही नहीं काम कर पाते।